डॉक्टर अभिषेक तिवारी। एक अचंभित जगह पर मैं आपको लेकर आया हूँ। आज से 8 से 10 साल पहले इसी पॉइंट पर आप नीचे देख पाएंगे कि कितना गहरा दिख रहा है। पूरा परिवार एक साथ डूब के मर गया था और अचानक से वो लोग इस जगह पर आए तो पीछे से पानी का बहाव आया, जिसके कारण सबकी एक साथ मृत्यु हो गई थी। कुछ लोग कहते हैं कि यहाँ पर आत्माओं का प्रकोप है, यहाँ पर नहीं आना चाहिए, डरावनी सी जगह है। मैं इसमें बिलीव नहीं करता, लेकिन एक चीज में बिलीव करता हूँ कि जब रेनी सीजन हो तो यहाँ पर मत खड़े रहिए, क्योंकि कब पानी का स्तर बढ़ जाएगा और आपकी वैसी स्थिति हो सकती है। ये नीचे करीबन 90 फीट गहरा है, 90 फीट। आप नीचे देख पाएंगे कि कितना गहरा है। यहाँ से जो भी गिरेगा उसके बचने की उम्मीद तो बिल्कुल भी नहीं है।